अस्सलामुअलैकुम। आज मेरी वीडियो खांसी यानी कि कफ पर है। इंसानी जिस्म में खांसी होना खुद बीमारी नहीं बल्कि ये एक इलामत है कि जिस्म के अंदर कहीं कोई गड़बड़ हो रही है। खांसी निमोनिया और ब्रोंकाइटिस की वजह से भी खांसी होती है। अगर गला ख़राब हो और गले में दर्द हो तो भी खांसी होती है। और अगर गले से लेकर फेफड़ों तक जो नाली होती है, अगर इसमें किसी वजह से सूजन हो जाए, अगर इसमें किसी वजह से कोई रुकावट हो जाए या किसी भी इन्फेक्शन की वजह से हवा की नाली सिकुड़ जाए तो खांसी होने लगती है। इसी तरह फेफड़ों की बीमारियों में भी खांसी होती है। ट्यूबरकुलोसिस यानी कि टीबी की वजह से भी खांसी होती है। ये कुछ वजूहात थी दोस्तों खांसी होने की जो मैं आपके सामने पेश कर रहा था। तो आइए अब चलते हैं ट्रीटमेंट की तरफ। लेकिन इससे पहले ये बात ज़हन नशीन कर लें कि हमारी ये वीडियो आपकी आगाही और होम्योपैथिक की इंफॉर्मेशन के बारे में होती है। लिहाजा आप कोई भी दवा इस्तेमाल करने से पहले अपने किसी करीबी डॉक्टर से मशवरा ज़रूर करें या मुझसे मैसेंजर पर SMS के ज़रिए एडवाइस ले सकते हैं। अब खांसी के ट्रीटमेंट पर बात करते हैं। दोस्तों, खांसी दो तरह की होती है, खुश्क खांसी और तर खांसी यानी बलगम वाली खांसी। दोस्तों, अगर आपको खुश्क खांसी हो और चलने से खांसी बढ़ती हो, मुंह खुश्क हो, रात को खांसी बढ़ जाती हो और सीना जाम हो, सीने में खड़खड़ाहट की आवाज़ आए, बिस्तर पर लेटने में खांसी बढ़ जाए और आपको उठकर बैठना पड़े, ठंडी पानी से खांसी बढ़ जाती हो और गर्म पानी से कम हो जाए तो ये दो मेडिसिन बारी बारी इस्तेमाल करें। ब्रायोनिया 30 सुबह 5 कतरे 1 कप पानी में और स्पोंजिया ट्विस्टा 5 कतरे 1 कप पानी में डालकर बारी बारी इस्तेमाल करें। जब सीने में बलगम बहुत खर करे और खारिज ना हो, बच्चे या बड़े को निमोनिया या ब्रोंकाइटिस के साथ खांसी और कमज़ोरी हो, मतली और कै हो, सीने में बलगम आवाज़ तो बहुत करे मगर खारिज ना हो तो ये दो मेडिसिन लें। एपिकाक 30 5 कतरे 1 कप पानी में और एंटीमोनियम टार 30 5 कतरे 1 कप पानी में। ये दोनों मेडिसिन बारी बारी दिन में 4 मरतबा इस्तेमाल करें। दोस्तों, होम्योपैथिक में बेसिलिनियम एक ऐसी मेडिसिन है जो इम्यूनिटी को बढ़ा देती है और आपकी खांसी ख़त्म कर देती है। ये फेफड़ों की कमज़ोरी को दूर करती है और खांसी को रोकती है। आप बेसिलिनियम 200 एक खुराक सुबह, एक खुराक शाम को 3 दिन इस्तेमाल करें। जब आप बिस्तर पर आराम करने के लिए लेटें या सोने के लिए लेटें और तकिए पर सर रखते ही आपकी खांसी इतनी बढ़ जाए कि आपको उठकर बैठना पड़े तो आप डेस्कोरिया 200 सुबह और शाम दिन में 5-5 कतरे दिन में 2 दफ़ा इस्तेमाल करें। अगर आपको काली खांसी हो जाए और किसी सूरत आराम ना आए तो आप बेसिलिनियम 200 और ड्रोसरा 200 बारी बारी दिन में 2 दफ़ा इस्तेमाल करें। 1 कप पानी में 5-5 कतरे डालकर दिन में 2 दफ़ा इस्तेमाल करें। अगर सर्दी के मौसम में को सर्दी लग जाए, ठंडी हवा सीने पर असरअंदाज हो जाए और आपका सीना जाम हो जाए और खांसी शुरू हो जाए तो आप रियोमिक्स 30 दिन में 4 मरतबा 1 कप पानी में 5-5 कतरे डालकर दिन में 4 दफ़ा इस्तेमाल करें। दोस्तों, कभी कभी ऐसा भी होता है कि आपको खांसी होती है और आप मेडिसिन लेते हैं और आपकी खांसी ठीक हो जाती है, लेकिन 2 या 3 दिन बाद या 1 हफ्ते बाद ये खांसी दोबारा शुरू हो जाती है और इस बार खांसी बहुत शदीद होती है। ऐसी सूरत में इम्यूनिटी को बढ़ाने और खांसी को ख़त्म करने के लिए आप ट्यूबरकुलोनियम 1 mg की एक खुराक दिन में 1 दफ़ा लें, फिर दूसरी खुराक अगले हफ्ते के बाद लें और तीसरी खुराक अगर खांसी हो तो लें, वरना ये मेडिसिन दोबारा लेने की ज़रूरत नहीं है। अब अगर आपकी खांसी की बलगम पीले रंग की आने लगे और आपका नज़ला ज़ुकाम पीले रंग का बहने लगे और आपके माथे में शदीद दर्द शुरू हो जाए तो आप पल्स्टेला 30 दिन में 4 मरतबा 5-5 कतरे
1 कप पानी में डालकर इस्तेमाल करें। अगर आपको खुश्क खांसी शुरू हो जाए, सीने में दर्द हो, अकड़ाहट हो, दुखन हो और बलगम खड़खड़ाहट करे, तो खांसी आने पर आपका यूरिन खारिज हो जाए, तो आप कास्टिकम 200 दिन में 2 मरतबा 5-5 कतरे 1 कप पानी में डालकर इस्तेमाल करें। तो दोस्तों, अगर आप ये मेडिसिन किसी अपने करीबी डॉक्टर से एडवाइस के बाद इस्तेमाल करेंगे तो उम्मीद करता हूँ कि इंशाल्लाह आपकी खांसी बहुत जल्द दूर हो जाएगी। अगर ये मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल बटन को प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की इंफॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिले। इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।